नशा तो सभी करते हैं, किसी को जॉब का नशा रहता है, किसी को नौकरी का, और हम मोबाइल वाले हैं। हमें नशा रहता है मोबाइल सुधारने का। जब मोबाइल में आईसी वर्क हो और वो कंप्लीट हो जाए तो जो खुशी मिलती है वो किसी भी नशे से बढ़कर है। अगर कोई काम, किसी काम को आप कर रहे हैं मोबाइल का और वो आपसे कंप्लीट हो जाता है, सुधर जाता है, तो उससे बड़ा मतलब नशा कोई है नहीं और उससे बड़ी खुशी कोई है नहीं। पैसा तो बहुत है, बहुत।